क्या तुम्हें भी बार बार सिर दर्द होता है? ऐसा लगता है कि दिमाग जैसे फटने वाला है? तो ये वीडियो सिर्फ तुम्हारे लिए है। साइंस कहती है कि सिर दर्द का असली कारण सिर्फ शरीर नहीं, सबसे ज्यादा थकता है दिमाग। और जब दिमाग ओवरलोड होता है तभी दर्द, चिड़चिड़ापन और फोकस जीरो हो जाता है। अगर तुम इस प्रॉब्लम से छुटकारा चाहते हो तो ये 3 साइंटिफिक स्टेप्स फॉलो करो। स्टेप 1, ब्रेन को रीसेट करो। सुबह उठते ही मोबाइल मत देखो, 2 मिनट के लिए बस खुला आसमान देखो। इससे तुम्हारा ब्रेन नेचुरल लाइट को पकड़ता है और कॉर्टिसोल सही तरीके से रिलीज करता है, जो सिर दर्द कम करने में सबसे पहला ट्रिगर है। स्टेप 2, नेक स्ट्रेस हटाओ। साइंस के मुताबिक 60% सिर दर्द की वजह है गर्दन में जमी टेंशन। हर 2 घंटे में 30 सेकंड का नेक स्ट्रेच करो, चिन डाउन स्लो रोटेशन। इससे नर्व्स रिलैक्स होती है और दर्द कम होता है। स्टेप 3, ब्रेन को फ्यूल दो। खाली पेट या लो शुगर लेवल भी सिर दर्द का बड़ा कारण है। हर 3 घंटे में कुछ हल्का हेल्दी खाओ, जैसे बादाम, केला या नारियल पानी। इससे दिमाग को स्टेबल एनर्जी मिलती है। ये 3 स्टेप्स तुम्हें सिर्फ आराम नहीं बल्कि दिन भर क्लियर, फोकस्ड और दर्द फ्री बनाए रखें।